आप दोस्त इस वीडियो में देखेंगे कि एक उबलते हुए पानी को, उबलती हुई प्लास्टिक की चीज़ों को जो है ना वो प्रेस करने के लिए ये बंदा किस तरह से ऊपर एक तह बिछा रहा है और ये तह बिल्कुल एक जो है ना रफ़ टाइप की बन जाती है और देखें कितना खूबसूरत इसने यहाँ पे फिलिंग कर दी है। आप देख सकते हैं कि इसने एक जो ऊपर बिछाई है तो इसी की सूरत में उसने कितनी खूबसूरत फिलिंग की है।